तो हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे रेस्कप डीएक्स सायरप। यह एक कफ सायरप होती है जो ड्राई कफ सूखी खांसी के ट्रीटमेंट में यूज़ होती है। इसमें 3 दवाई मुख्य होती हैं: डेक्सोमेथोफेन, क्लोरोफेरमाइन, पेनिलेफ्रिन। इसके यूसेस की बात करें तो ड्राई कफ, एलर्जी से होने वाली खांसी, सूखी खांसी, सर्दी जुकाम में नाक बंद होना, गले में जलन, खुजली, इन चीज़ों में आती है ये। इसकी मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, सिप्ला कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर होती है। और इसकी एमआरपी की बात करें, ये 141 रुपये की आती है। और इसे कैसे लें? रेस्कप डीएक्स को आमतौर पर 2-3 बार खाना खाने के बाद दिया जाता है। इसके डोज की बात करें, डॉक्टर मरीज उनकी स्थिति, उनकी उम्र के अनुसार तय करते हैं। केवल डॉक्टर की सलाह से लें। और सावधानियां रखें इसमें: 6 साल के छोटे बच्चे बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें। हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट प्रॉब्लम, डायबिटीज़, थायराइड के मरीज डॉक्टर की सलाह अनुसार लें, डायरेक्ट ना लें। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट: हर किसी को नहीं होते साइड इफ़ेक्ट, पर किसी किसी को हो जाते हैं, जैसे नींद आना या चक्कर आना, मुंह सूखना, कभी कभी दिल की धड़कन तेज़ होना, घबराहट या बेचैनी। रेस्कप डीएक्स सायरप यह अच्छी सायरप है, एंटी एलर्जिक, एंटी ट्यूसिव फॉर ड्राई कफ।